नमस्कार दोस्तों, आपका आज हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बलगम वाली खांसी से संबंधित कुछ विशेष जानकारी देने वाला हूं, तो कृपया इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले आप इस वीडियो में देख रहे हैं ब्रेकअप रेट कफ एक्सपेक्टोरेट। तो आइए इसके यूजेस के विषय में कुछ जान लेते हैं। तो इसके यूजेस, जैसे आपको बलगम वाली खांसी आ रही है और आपके गले में दिक्कत है और खांसी खांसते खांसते आपके कफ जाम हो गए हैं और सीने में दर्द हो रही है और आपको सुबह शाम दोनों टाइम खांसी आ रही है और सर्दी वाली खांसी आ रही है और सर दर्द कर रहा है खांसते समय और सर्दी भी है, तो वहाँ पे इस सिरप का आप प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आपको खांसी से निजात और उससे आराम मिल सकता है। तो वहाँ पे इस सिरप का आप प्रयोग करिए और जिससे आपको फ़ायदा हो सके। तो फ्रेंड्स, आइए इसके कंपोजिशन के विषय में जान लेते हैं कि इसके क्या क्या कंपोजिशन है। तो ये कंपोजिशन आप बॉक्स पे देख सकते हैं। टर्बुटालिन सल्फेट, गफेनेंसिन और ब्रोमेक्सिन, एससीएल, मेंथॉल सिरप, ये इसके कंपोजिशन है जो कि इस दवा में मिलाई गई हैं, जो कि आपको इसी में कंपोजिशन से फ़ायदा मिलने वाला है। तो आइए इसके कंपनी के विषय में बात कर लेते हैं। ये ल्यूपिन कंपनी के द्वारा बनाई गई मेडिसिन है, जो कि जेनेरिक मेडिसिन है और ये आसानी से आप किसी भी केमिस्ट शॉप पर या ऑनलाइन ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आइए इसके सावधानी के विषय में कुछ जान लेते हैं कि इसके क्या सावधानी है। तो इस सिरप का प्रयोग करने से पहले आपको कुछ बातों का अवश्य ध्यान देना चाहिए। जैसे कि इस सिरप का प्रयोग करते समय आपको, अगर आप अल्कोहल लिए हुए हैं तो आप अल्कोहल लेकर इस सिरप का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और उसके बाद इस सिरप का प्रयोग आप किसी भी रोग आपको पहले से है तो वहाँ पे भी इस सिरप का प्रयोग नहीं करना चाहिए, या आप कर रहे हैं तो पहले अपने डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। तो आइए अब इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के विषय में भी जान लेते हैं। तो इसके साइड इफ़ेक्ट, जैसे आपकी बॉडी में लाल लाल चकत्तों का पड़ना और खुजली होना बॉडी पे और रैसेस पड़ना और फेस में स्वेलिंग होना, ऐसी कोई भी समस्या दिखती है तो आप इस सिरप का प्रयोग करना बंद कर दें और तुरंत अपने स्थानीय डॉक्टर से संपर्क करें। तो फ्रेंड्स, आइए इसके डोजेस के विषय में जान लेते हैं। तो इसके डोजेज हैं बहुत ही जैसे आपको खाना खाने के बाद इस सिरप को 10 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लेना है, वो भी एडल्ट लोगों को। यदि वो बच्चा है तो उसे 5 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम देना होगा। वो 5 से 10 साल के बीच में जो बच्चे हैं उन्हें 5 ml 3 टाइम दिया जा सकता है और ये भी भोजन के बाद दिया जा सकता है यह सिरप। तो फ्रेंड्स, आपने हमारे वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आप हमारे वीडियो को नए देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को यदि आप अच्छा लगे तो लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद।